गया है, इसकी सेलिब्रेशन हो रही है। ये देखो बहुत सारे लोग यहाँ पे उपस्थित हुए हैं। सामने वर्ल्ड ट्रेड सेंटर बिल्डिंग दिखाई दे रहा है। लोगों की तादाद यहाँ पे देखी जा सकती है, बहुत सारी तादाद में लोग यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं। पूरी दुनिया भर के लोग यहाँ पे खड़े हुए हैं और सब फायरवर्क्स का लुत्फ उठा रहे हैं। बहुत सारे लोग हैं यहाँ पे। मैं आज जॉब से लेट आया तो पूरी में वीडियो क्लिप उतार पा रहा हूँ, क्योंकि सब लोग अभी वापस जा रहे हैं। आई थिंक द फायरवर्क्स इज फिनिश्ड, पीपल दे आर गोइंग बैक ऑन देम वे टू होम। देखो कितनी लोगों की तादाद में लोग यहाँ पे खड़े हुए हैं। Hello officer, how are you? It's over, finished? It's okay, it's okay. It's finished? You can record, but the flashlight's bothering us. No, I'm sorry. Okay? It's not, I don't, for now, all we know is finished. It's finished, right? Yeah, I don't know if it was New York or New Jersey, okay? Next time, please be careful you pour your light on somebody. I'm very apologize. Sorry You can about record that. us all you want. I don't care. You can record me 24 hours a day. I'm sorry about that. I just want to ask you. That's the thing. All right, have a good one. All right, man. All right. So this is the exchange place, New York. हडसन रिवर सामने है। मैंने पुलिस ऑफिसर को पूछा कि क्या हो रहा है यहाँ पे, तो बोले कि ये इट्स ओवर। एंड एनीवे जितना भी हो सका मैंने रिकॉर्ड किया। मैं जॉब से घर पे आया, और घर पे नहीं मतलब कि यहाँ पे आया, और मैंने ये शूट किया है। मेरे दोस्त फ्रेंड्स जो भी हैं वो सब देख रहे हैं। देखो एक्सचेंज प्लेस में, दिस इज द हडसन रिवर, सो मेनी पार्टियाज वगैरह सब कुछ हो रहा है। और देखो कितनी तादाद में लोग यहाँ पे हैं। ब्यूटीफुल व्यू ऑफ द डाउनटाउन मैनहट्टन, न्यूयॉर्क। सामने वर्ल्ड ट्रेड सेंटर बिल्डिंग दिख रहा है, और मौसम भी आज काफ़ी अच्छा सारा खुशनुमा है। लुक एट द पीपल, प्लेंटी ऑफ पीपल। सामने हयात रिजेंसी होटल है। पब्लिक टॉयलेट की सुविधा भी है। People are enjoying themselves, drinking a lot of stuff and eating foods outside in the restaurants and takeouts, RCs and stuff like that. तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा। This is the New York skyline. Here is the Hudson River. You can see that. Beautiful New York City at the night time. At the Broadwalk, at the exchange place. Very beautiful view.
मैं अभी थोड़ा आगे जा रहा हूँ, देखें क्या होता है. Beautiful view. Sorry, I'm very sorry. I'm sorry. Man, you're on vacation. न्यूयॉर्क सिटी, दूर वहाँ पे एम्पायर स्टेट बिल्डिंग दिख रहा है. नाउ में अपना सलाम, सत श्री अकाल, गुड नाइट गाइस, खुदा हाफिज, हैव अ गुड नाइट.